तो सबसे पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को क्लिक कीजिए। तो अभी आप देख सकते हो कि ये 3D प्रिंटर है। 3D प्रिंटर मतलब जो कोई 3D ऑब्जेक्ट प्रिंट करता होगा। आप देख सकते हो ये 3D प्रिंटर है। हमने बहुत मतलब उसके ऊपर प्रिंट किए। और आप और एक देख सकते हो, यहाँ पर और एक है बच्चों ने असेंबल किया है। और ये हमने मतलब लाया है और उस पे हम अलग अलग चीज़ें बना सकते हैं। मतलब जैसे कि आप देख रहे हो कि इसमें 3 डायमेंशनल देखो इस पे बना है। और इसको बनाने के लिए पीएलए लगता है, मतलब पॉली लैक्टिक एसिड। देख सकते हो आप, हमने इसे बहुत बनाए। ये बना है ये उसके ऊपर बहुत अलग अलग चीज़ें बना सकते हैं हम, कुछ भी चाहिए तो। और है मतलब हॉट बेड है, इसके ऊपर प्रिंट होता है पूरा। और अभी आप देख रहे हो कि ये नोजल है, ये वाला नोजल। और मोटर से यहाँ अलग अलग सर्वो मोटर्स लगे सारों यहाँ। और एक है और इसको घुमाने के लिए, हॉट बेड को नीचे करने के लिए ऊपर नीचे यहाँ पर एक लगाइए नीचे। और ये यहाँ पर डिस्प्ले उसका टच स्क्रीन है। तो अभी क्या करते हैं हम, उसके लिए पीले लगता है ना, आपको पता होगा। तो हम क्या करते हैं, सबसे पहले उसका एक सॉफ्टवेयर होता है, हम क्यूरा नाम का सॉफ्टवेयर यूज़ करते हैं। तो उसमें हमें अटप बनाना पड़ता है। अब कितना चाहिए, डायमेंशनल क्या चाहिए, डायमेंशन उसमें डालने पड़ते। तो उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हो कि यहाँ पर एक कार्ड है। हम हमारे लैपटॉप को लगा के इसको लगाना पड़ता है और उसके बाद मतलब काम करता है। तो ऐसा करता है 3D प्रिंटर काम। थैंक्स फॉर वॉचिंग माई वीडियो।